કલર કોન્ટ્રાક્ટરે પહેરેલ સોનાના દાગીના ઉતરાવી લઈ લૂંટ કરેલાનો બનાવ બનવા પામ્યો હતો જે બનાવની ગંભીરતાને ધ્યાને લઈ પોલીસ સ્ટાફના કર્મચારીઓની જુદી જુદી ટીમ બનાવી હ્યુમન અને ટેકનિકલ સોર્સીસની મદદથી ગુનો આચરનાર ઇસમોને શોધવા કાર્યરત હતા તે દરમિયાન પોલીસ સ્ટાફના વ્યક્તિને બાતમી મળેલ કે ગુનો આચરનાર વ્યક્તિ ઈરાની ગેંગના સભ્ય હોવાની અને આ બંને ઈસમો અજમેર રાજસ્થાન હોવાની હકીકત મળતા અજમેર ખાતેથી અજમેર પોલીસ સ્ટાફના રાજારામ સૌની અને નેમીચંદજીની મદદ મેળવી ગુનો આચરનાર ઈરાની ગેંગના સભ્ય અબાલુ જાફર ઈરાની અને તાહિર સૈફુ અલી સૈયદ જે બંને રહેવાસી મહારાષ્ટ્રનાઓને પકડી પાડી વાડજ પોલીસ સ્ટેશન ખાતે નોંધાયેલ લૂંટના ગુનાનો ભેદ ઉકેલી એલસીવી ઝોન એક દ્વારા प्रशंसनीय कामगिरी करी है लगभग एक महीने तो पहले एक बनाव बना था जिसमें दो मई को जो है ये तो हमारा जो बाड़ा विस्तार पर है उसमें तो विजयनगर अंडर पास है वहाँ पर एक व्यक्ति जो है वो बैठा हुआ था उसके पास एक बाइक पे दो लोग आते हैं जो अपना क्राइम ब्रांच का उसको बता हैं कि आप ये जो है अपने गहने और पैसे जो है वो निकाल के एक तो रुमाल में बांध लीजिए तो जैसे वो वो पक कर रहा था उस दौरान उन्होंने उससे जो है चीना झपटी करके उसका जो माल है जो लगभग

आ, हमें बताई तो मेरी जो एन सी बी की टीम है उसको मैंने इसमें डिटेक्शन में लगाया और ऐसे करके हमने तीन चार टीम्स इसमें बनाई जो एक कैमरा देखने के लिए बनाया एक हमने जो है फोन वगैरह के जो डिटेल्स हैं उसके लिए लगाया और जो लोकल हमने इंटेलिजेंस के लिए लगाया तो ये सारी टीम्स जब अपना काम कर रही थी तो लगभग हमने 200 से ढाई सौ कैमरा इसमें देखे तो हमें पता चला कि ये लोग पहले से प्री प्लान प्लान करके नहीं आए थे ये सी सी टी वी में ऐसा देख रहे हैं कि ये काफ़ी दूर से बाइक से ही ये लोग आए हैं और ये रास्ते में देखते हैं कि जिसको भी इनको लगता है कि किसी ने गहने ज्यादा पहन रखे हैं या किसी के पास पैसा ज्यादा है तो उसको ही अपना शिकार बनाने की कोशिश करते हैं कोई पहले से ये रेखी नहीं करते हैं और यही इनका पहले से एमओ भी रहा है इन लोगों के खिलाफ पहले से आ, मैं बताऊँ आपको तो सात गुना जो है वो महाराष्ट्र में रजिस्टर हो रखे हैं ये ईरानी बस्ती पुणे में पड़ती है वहाँ के रहने वाले हैं और ये इनका एमओ जो है इसीलिए इनका ईरानी गैंग के नाम जो हमको देते हैं यही इनका एमओ है कि ये जो है फेक आईडी डी बताकर और जो राह चलते जो लोग होते हैं उनको अपना शिकार बनाते हैं पुलिस का रॉक जमाते एमओ रहता है तो हमने इस और डिटेल्स पता की तो हमें पता चला कि अजमेर में भी ये इसी टाइप का बनाव करने के लिए गए हैं तो हमने यहां से टीम अपनी अजमेर भेजी तो पहले एक बार हमारा जो तो प्रयास है वो सफल नहीं हो पाया ये लोग जो है वहाँ से भाग गए फिर दोबारा इन्होंने जो है अजमेर में कोशिश की तब हमने इनको पकड़ा इनकी सात गुनाह इनमें ऑलरेडी दर्ज हैं एक बार इनकी जो है परिवार भी वहाँ पे महाराष्ट्र में किया जा चुका है अभी इनके पास से जो चोरी का सामान था वो रिकवर हो गया है उसके अलावा एक मोबाइल फ़ोन और एक बाइक जो इन्होंने यूज़ की थी घटना को अंजाम करते हुए वो भी जो है रिकवर हो गई है और आगे के प्रोसेस जो है वो जारी है एक इसके साथ साथ मेरा एक जो रिक्वेस्ट है वो लोगों को ये है कि कभी भी कोई ऐसा अगर आपको पुलिस की आइडेंटिटी बता के कोई सामान या कुछ भी ऐसा हरकत करता है जो आपको लगता है है कि ये डाउटफुल तो अपना सामान ऐसे ही किसी किसी को ना दें या से से पुलिस से डरे ना आप सोन नंबर पर कर डायल करें या आपके जो निरिस्ट अधिकारी होंगे एक बार वेरीफाई कर लें कि जो आपके साथ घटना बन रही है क्या वो सही है या नहीं है ज्यादातर ये देखने में आता है कि डर की वजह से जो है लोग अपना सामान दे देते हैं या कुछ ऐसी चीजें कर देते हैं जो उनको नहीं करनी चाहिए तो उस चीज को मैं बताना चाहता हूँ कि पुलिस जो है कभी भी आपको डरा धमका के ऐसे नहीं करेगी अगर कोई जेनविन पुलिस का कोई कारण होगा तो वो आपको पुलिस स्टेशन बुलाएगी या आपको जो है प्रॉपर चैनल के थ्रू उसको फॉलो किया जाएगा ऐसे किसी से डरने की जरूरत नहीं है जो गुजरात पुलिस है या अहमदाबाद पुलिस है वो पूरा जो है पब्लिक के सपोर्ट में रहती है और किसी से डर के जिस तरीके की चीजें आप ना करें तो आप उस चीज से बच सकते हैं और आपको अगर ऐसा लगता है कि कोई आदमी ऐसा घूम रहा है तो उसकी भी आप रिपोर्ट जो है सोना पसंद कर सकते हैं ना जो दो आरोपी अरेस्ट हुए एक का नाम है अबालुक इरानी और दूसरे का नाम है ताहिर सैफुली सैयद तो ये दोनों जो है जैसे मैंने बताया ये जो है ईरानी बस्ती होने के रहने वाले हैं बाइक अभी तक जो है जो, है जो हमें रही है तो कैमरा से अपने साथ ही लेके आए लेकिन इसका एग्जैक्ट ये चोरी की है या ये इनकी खुद की बाइक है इसकी अभी जो है वो जांच पड़ता चल रही है फिलहाल ऐसा देखने में आ रहा है की अपने साथ में ही ये वहां से बाइक लेके आए जो आई कार्ड इनके पास मिला है वो कहाँ पे इन्होंने बनाया है ये आई कार्ड इनके पास पहले से ही है और ये इन्होंने खुद ही बनाया है और बाकी इसमें कितनी बार इस आई कार्ड को यूज कर चुके तो हैं और इनिशियली इन्होंने ये कब यूज किया था इसकी जांच पड़ताल अभी कर रही है लेकिन इन्होंने एक जो आई कार्ड इन्होंने राकेश शर्मा नाम का जो आई कार्ड है वो इन्होंने जो यूज किया था वो ओरिजिनल आई कार्ड जो है वो हमें अभी मिल गया है सबके तो अलावा कोई और इनके साथ गैंग जो अभी जो इस घटना में जो आए हैं जो सीसीटीवी में दिखे हैं वो दो ही लोग हैं इसके अलावा इसमें लोग हैं या नहीं है ये इन इंटरव्यूशन के बाद